सुना आपने इंजन में टक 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 की आवाज़ को, और गाड़ी जो है भयंकर वाली दब रही है, और ब्लैक स्मोक यानी काला धुआं तो बिल्कुल भी नहीं दे रही। तो क्या कारण हो सकते हैं? वाल मिस्टेक है या फिर हेड गैस्केट फट गया है या पिस्टन मिस्टेक है, ये तो अभी हेड उठाने के बाद ही पता लगेगा, और आपको पूरा जो है डिटेल में बताएंगे कि क्या प्रॉब्लम निकलती है। और उससे पहले यार नमस्कार दोस्तों, मैं नरेंद्र नायक स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी के बटन को क्लिक कर लेना। सो दोस्तों, आप देख सकते हो कि जो कॉमन रेल वगैरह है ऊपर से हटा दी है और हेड का खोलने की तैयारी चल रही है। तो जल्दी इसको हेड को खोल के आपको दिखाते हैं। सो फाइनली दोस्तों, इसका हेड जो है खोल दिया है। मैं आपको हेड की कंडीशन दिखा देता हूँ। ये देखिए, हेड में कहीं भी कोई दिक्कत नज़र नहीं आ रही है, वाल वगैरह ओके हैं। तो सबसे पहले मैं इस गैस किट को हटा देता हूँ। ये देखिए, सभी पिस्टन सही नज़र आ रहे हैं। अभी गैस किट को देख लेते हैं एक बार। ये है 6 नंबर का। यहाँ से जो है गैस लीक कर रही थी, जिसकी वजह से वो टक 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 की आवाज़ इंजन में आ रही थी। ये यहीं से, ये जो एरिया नज़र आ रहा है, यहीं से वो जो गैस है वो लीक कर रही थी। गैस किट बाहर निकाल। ये लो दोस्तों, नया गैस किट आ गया है। सो फाइनली दोस्तों, कंप्लीट हो चुका है इंजन। जो हेड है वो लगा के कंप्लीट कर दिया है। तो आप स्टार्ट करते हैं। छोड़ दे।